9 मई मुकदमात का फैसला होने तक बानी PTI से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने वाज़े कर दिया। न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास के मौके पर वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू में कहा, साबिक वज़ीर आज़म अब भी इदारों को सियासत में मुलव्विस करने की हिकमत अमली अपनाए हुए हैं। फौज की मौजूदा क़यादत सियासत में मुदाखलत पर यकीन नहीं रखती। हुकूमत PTI से पार्लियामेंट के अंदर और बाहर बातचीत करती है, PTI के किरदार को तस्लीम करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज शाम अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। मसला फ़लस्तीन और कश्मीर की अहमियत पर जोर देंगे। आलमी अमन, सलामती और फलाह बहबूद में अक़वाम मुत्तहिदा के किरदार की हिमायत करेंगे। वज़ीर आज़म आलमी इक़्तिसादी ताल्लुकात में नाइंसाफ़ियाँ दूर करने और बैनुल-अक़वामी मालियाती ढांचे में इस्लाहात पर जोर देंगे। सुप्रीम कोर्ट में झगड़ा अदलिया और न मुल्क के मफाद में नहीं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा फारूक एच नाइक का मशवरा। कहते हैं जजेस को चाहिए कि आपस में बैठकर मसाइल हल करें। मखसूस नशिस्तों पर अदालती फैसला आईन और कानून पर मबनी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने 187 का इख्तियार इस्तेमाल करके PTI को सीटें दे दी। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने शहबाज शरीफ का दौरा अमरीका नतीजा खेज करार दे दिया। कहते हैं शहबाज शरीफ की मुख्तलिफ शख्सियात से मुलाकातें मस्बत रहीं। उनका दौरा अमरीका बहुत नतीजा खेज है। मजीद कहा, पंजाब असम्बली में कुछ नए स्टैंडर्ड मुतारिफ कराए हैं। कुछ गैर मुस्तहकम सियासी कुव्वतें हैं जिनका असर असम्बली पर पड़ता है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी और गिरदोनवा में मूसलाधार बारिशें। जुड़वा शहरों का मौसम खुशगवार हो गया। बाज़ मकामात पर सड़कें और गलियां तालाब बन गईं। दरख्त गिरने के वाक़यात भी रोनुमा हुए। जुड़वा शहरों में 120 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। 40 से ज़ायद फीडर स्ट्रिप कर गए। मुतादिद इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। आईनी तरमीम पर PTI और JUI का मुश्तरका लाहे अमल अपनाने पर इत्तफाक। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा और सलमान अकरम राजा पर मुश्तमिल 2 रुकनी कमेटी कायम। आईनी तरमीम का अलग अलग या मुश्तरका मुसविदा बाहिमी मुशावरत से तैयार करने पर भी इत्तफाक। मौलाना फजलुर रहमान का किसी तरमीम में साथ देने के तासुर से इनकार। PTI वफ़द ने मौलाना को बानी PTI का पैगाम भी पहुँचाया। आईनी तरमीम पर मस्बत किरदार की तारीफ। वज़ीर आला सिंध ने साइट कराची और नूरियाबाद इंडस्ट्रियल इस्टेट के तीसरे फेज के क़याम का ऐलान कर दिया। पार्टी के सालाना इशाइये में शिरकत के मौके पर मुराद अली शाह ने कहा, सिंध हुकूमत ने सनती जोन्स के क़याम के लिए साइट कराची फेज 3 और नूरियाबाद इंडस्ट्रियल इस्टेट फेज 3 के लिए ज़मीन मुख्तस कर दी है। इस वक्त इंफ्रास्ट्रक्चर की मनसूबाबंदी और तरक्की का अमल जारी है। सिंध हुकूमत सूबे में सनतकारी और माशी और तिजारती तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए काम कर रही है। फैंसी नंबर प्लेट, काले शीशे पर चलान क्यों किया? ट्रैफिक पुलिस और जिलाई पुलिस अफसरान के दरमियान तल्ख कलामी। वाक़या कराची के इलाके 3 तलवार पर पेश आया। जिलाई पुलिस अफसर के बेटे को गाड़ी की फैंसी नंबर प्लेट और काले शीशे की वजह से रोका गया। वाक़े के बाद अफसरान के दरमियान बातचीत पर तंदो तेज लहजा अपनाया गया। ट्रैफिक पुलिस ने वाक़े की तहकीकात का आगाज कर दिया। अमरीकी जुरत से ही इसराइल ने गजा जंग जारी रखी हुई है। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास का अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब। कहा, अमरीकी हिमायत जारी रहेगी तो इसराइली हमले भी जारी रहेंगे। दुनिया के सबसे बड़े जमहूरी मुल्क अमरीका का सलामती काउंसिल में 3 बार गजा जंगबंदी करारदाद को रोकना बेहद अफसोसनाक है। हम किसी सूरत फ़लस्तीनी सरजमीन को नहीं छोड़ेंगे। और इंग्लैंड क्रिकेट टीम को धचका। नौजवान फास्ट बॉलर जोश हिल इंजरी के बायस दौरा पाकिस्तान से बाहर हो गए। इंग्लैंड टीम टेस्ट मैचेस के लिए खेलने के लिए अक्टूबर में पाकिस्तान आएगी। दोनों टीमों के दरमियान पहला टेस्ट मुल्तान में 7 से 11 अक्टूबर तक खेला जाएगा।
अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं NTN न्यूज़ और मैं हूं हाजिरा रऊफ। हेडलाइंस आप जान चुके, फिर वक्त नहीं। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहें NTN न्यूज़।